इन जानवरों की आवाज रात में बिल्कुल मौत जैसी लगेगी। मजाक से हटके लास्ट वाले की आवाज से मेरी भी फटती है। नंबर 4, एल्क, बोले तो हिरन का चचेरा भाई, जिसकी आवाज बहुत ही अजीब है। नंबर 2, खतरनाक टी-रेक्स डायनासोर, जब धीरे धीरे आपकी तरफ बढ़ता तो ऐसी आवाज आती। लास्ट वाली साउंड सुनने से पहले अगर आपके कान सही सलामत हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जिसके कान ठीक ठाक हैं, कोई बहरा नहीं। नंबर 1, वुल्फ, इसकी साउंड दुनिया के सबसे स्कैरी साउंड्स में से एक है। कमेंट्स में बताना आपको स्कैरी लगी या नॉर्मल या फनी।